तो दोस्तों मिट्टी के मटके के पानी को पीने से आपकी कई बीमारियां भी खत्म होती है जैसे कि सर्दी जुकाम से ये आपको बचाता है एसिडिटी में आपको राहत मिलती है इसके साथ ही ब्लड प्रेशर को भी ये काबू रखता है और आपके आयरन की कमी भी पूरी हो जाती है रेसिपी इन हिंदी फाइव एम यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों इस समय गर्मी बहुत ज्यादा है और गर्मी में आप पानी लगातार पी रहे होंगे लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं फ्रिज का पानी जो आप पीते हैं वो आपको काफी नुकसान पहुंचाता है वही अगर आप पुराने तरीके से मटके का पानी पियेंगे तो इससे आपको काफी बेनिफिट देखने को मिलने वाला है यदि आपके घर पहले से ही मटका मौजूद है और उसमें ठंडा पानी नहीं हो रहा है तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आपके मटके का पानी बहुत ही ज्यादा ठंडा हो जाएगा अगर आप एक नया मटका लेके आते हैं तो उसमें आपको क्या क्या काम करने चाहिए तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने लिया है एक बिल्कुल नया मटका और दोस्तों मटके की कीमत इस समय थोड़ी ज्यादा है लेकिन अगर आप ऑफ uh, सीजन लेंगे तो आपको काफी सस्ता मटका मिल जाता है तो फिलहाल मैंने एक नॉर्मल मटका लिया है जो कि आपको सौ डेढ़ सौ रुपये का आसानी से मिल जाता है मार्केट में फिलहाल मैंने इसको एक सौ पचास रुपये का खरीदा है अब मैं आपको बताता हूँ आपको मटके में किस तरीके से पानी भर के रखना है और क्या काम करना है जिससे कि आपका मटका एकदम फ्रिज की तरह ठंडा हो जाए तो जब भी आप नया मटका लेकर खरीद कर लाएँ तो सबसे पहले आपको इसको अच्छी तरह से वॉश करना होता है और वॉश करने के बाद इसमें आपको पानी भर के रख देना होता है तो चलिए मैं आपको इसको वॉश करके दिखाता हूँ तो सबसे पहला काम आपको ये करना होता है आपको मटके के ऊपर इस तरीके से पानी डालना है और पानी जब आप इसको पर डालेंगे तो आपको इसमें आवाज आएगी हल्की हल्की से जैसे कि मतलब बुलबुले उठते हैं इस टाइप की अब ये देखिए दोस्तों हमने मटके को भरना शुरू कर दिया है अब दोस्तों हमने मटके को पानी से बिल्कुल फुल कर दिया है और इसको अब हमें छोड़ देना है लगभग बारह तेरह घंटे के लिए और याद रखें दोस्तों आपको मटके को धोते समय इसमें हाथ बिल्कुल भी नहीं डालना है अगर आप मटके के अंदर हाथ डालते हैं तो आपका पानी बिल्कुल भी ठंडा नहीं होगा ये एक ऐसी बात है जो की आपको कोई नहीं बताएगा पुराने समय से ये चली आ रही है इसीलिए आप मटके को धोते समय अंदर बिल्कुल भी हाथ न डालें आप बाहर से ही बस मटके को हाथ से धो सकते हैं लेकिन अंदर आप

छोड़ देते हैं और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूं इसमें कितना पानी यह सोख लेता है और उसके बाद मैं आपको बताता हूं वो ट्रिक जिससे कि आपका मटके का पानी ठंडा हो जाएगा अब देखिए दोस्तों हमने मटके को रखे हुए लगभग बारह घंटे से ज़्यादा का समय हो चुका है और यहाँ पर आप देखिए इसमें कितना पानी कम हो गया है अब जैसे कि इसमें पानी कम हो जाता है आप इसमें और पानी एड कर दीजिए जिससे कि इसके जितने भी होल है जो भी इसमें मतलब छोटे छोटे सुराख होते हैं वो सभी भर जाने चाहिए इसके बाद आपका जो मटका होता है उसमें जब हवा लगेगी तो इसका पानी अंदर से ठंडा होना शुरू हो जाएगा तो चलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी भरने के बाद थोड़ी देर के लिए और रख देते हैं और इसके बाद मैं आपको बताता हूँ बोल ट्रिक जिससे कि आपका मटका पुराना मटका भी बहुत ही ठंडा पानी कर देगा तो चलिए अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए और ढक के रख देता हूँ लगभग दो तीन घंटे के लिए और इसमें सबसे पहले मैं पानी भर के रख देता हूँ अब देखिए दोस्तों मैंने दोबारा से पानी भर के रख दिया था इसमें लगभग दो घंटे के लिए और अब इसमें ज्यादा पानी इसने नहीं सोखा है मतलब कि अब हमारा जितना भी मटका था उसमें पानी अच्छी तरीके से इसने सोख लिया है अब हम क्या करेंगे इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं क्योंकि इस समय पानी की बहुत ज़्यादा कमी होती है तो इसलिए हम इस पानी को नहीं फेंकेंगे इसको हम यूज़ करेंगे अपने पौधों में तो आप इस पानी को पौधों में इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन याद रखें आप जब भी दो बार मटके को भरें तो उस पानी को आप मत पीजिए ये पीने का नहीं होता है दो बार मटका भरने के बाद जब आप तीसरी बार भरेंगे तब तो आप इसका पानी पीजिए तो चलिए अब हम इस पानी को किसी एक बर्तन में लोट लेते हैं अब इसके बाद दोस्तों हमने इस पानी को एक बाल्टी में रख लिया है और इसके बाद हम इसको पौधे में इस्तेमाल करेंगे इसके बाद अब हम क्या करेंगे इसको एक बार हम पानी के से और फुल करेंगे और उसके बाद हम इसको लगभग पाँच छह घंटे के लिए रखेंगे चलिए अब मटके को हम फुल कर लेते हैं अब देखिए दोस्तों हमने मटके को दोबारा से फुल कर दिया और फुल करने के बाद अब हमें इसमें एक काम और करना है तो दोस्तों होता क्या है गर्मियों में जो हमारा फर्श होता है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है इसीलिए हमने लिया है एक नीचे मिट्टी का बर्तन तो यहाँ पर आप मिट्टी का बर्तन न लेके स्टील का भी ले सकते हैं लेकिन इसमें आपको एक चीज रखनी है वो क्या है वो है होती है बजरी तो आपके घर में जो बजरी होती है हल्की सी मतलब मिट्टी की उसमें लाग होती है आपको वो भर लेनी है और उसके बाद आपको मटके को इसके ऊपर रख देना है तो चलिए मैं मटके को इसके ऊपर रख देता हूँ और उसके बाद मैं इसमें एक ऐसी चीज डालूंगा जिससे कि आपके मटके का पानी एकदम ठंडा हो जाएगा अब इसके बाद दोस्तों अब हम मटके में एक ऐसी चीज डालेंगे जिससे कि अगर आपका पानी ठंडा नहीं होता है तो आपका पानी भी ठंडा हो जाएगा तो इसमें हम डालने वाले हैं सेंधा नमक तो दोस्तों सेंधा नमक आप इसमें एक चम्मच डाल दीजिए और इसके बाद आपको इस पानी को दोबारा से लगभग तीन चार घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है तो अब हम इसको तीन चार घंटे के लिए इसी तरीके से ढक के रख देंगे और इसके बाद आप देखिएगा आपके जो पानी है कितना ज़्यादा ठंडा रहेगा अब मैं आपको कुछ ऐसी बातें भी बताता हूँ जिससे कि आपका अगर मटके का पानी ठंडा नहीं होता है तो वो ठंडा रहेगा आप एक काम कर सकते हैं हल्का सा आप मटके को इस तरीके से बाहर से भिगवा सकते हैं और इसके साथ ही अगर आपके घर पर कोई सूती कपड़ा है तो आप इसमें सूती कपड़ा ऊपर से इसके ऊपर रख दीजिए इससे आपका

किसी एक बर्तन में लोट लेंगे और आप इसको किसी पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं तो हम इस पानी को भी किसी एक बर्तन में लोट लेते हैं इस पानी को लोटने के बाद हम दोबारा से इसमें पानी भरेंगे और पानी भरने के बाद दो तीन बार इसको अच्छी तरीके से इस तरीके से खंगाल लेंगे और इस पानी को भी हम पौधों में इस्तेमाल कर सकते हैं पानी को हमें बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करना है इसके बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे अब हमारा मटका बिल्कुल रेडी हो चुका है पानी पीने के लिए अब आप क्या करिए आप इसको फुल कर लीजिए अच्छी तरीके से अब इसके बाद आप अपने मटके को भर लेते हैं भरने के बाद आप इसको ढक्कन से ढककर एक दिन के लिए इसी तरीके से छोड़ दीजिए और इसके बाद देखेंगे आप अगर आप एक रात इसे छोड़ देंगे तो आपका मटके का पानी बहुत ही ज्यादा ठंडा हो जाएगा तो दोस्तों अगर आप इन ट्रिक को अपनाते हैं तो आपके मटके का पानी हमेशा ठंडा रहेगा लेकिन याद रखें आप मटके के अंदर कभी भी हाथ बिल्कुल ना डालें तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप समझ ही गए होंगे आपको अपने मटके के पानी को ठंडा कैसे करना है तो अगर आपका कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं आप भी अपने घर में एक मटके को जरूर रखें और इसको ठंडे स्थान पर ही रखें जहाँ पर पेड़ पौधे हों अगर आप उस जगह पर रखेंगे तो आपका मटका बहुत ही ज़्यादा ठंडा रहेगा तो वीडियो आपको कैसे लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेलाइकन को दबाना ना भूलें आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में